हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक माई ऑटो टेक वीडियो में। जैसे कि आज का टॉपिक है कि हमारे पास गाड़ी है डिज़ायर। इसमें कस्टमर का कंसर्न है कि गाड़ी चलाने पे इसमें नॉइज़ आता है कट का। तो मैंने गाड़ी को प्रॉपर टेस्ट ड्राइव किया है, तो मुझे लग रहा है सस्पेंशन के नॉइज़ हैं। और मैंने गाड़ी को लिफ्ट पे ऑलरेडी लगा दिया है और सर्विस भी था, फुल सर्विस था। जैसे कि सर्विस में हमने लगाया है और इसमें क्या क्या गड़बड़ है आप सबको दिखाता हूँ। आप सब वीडियो में लास्ट तक बने रहिए। ले तो फ्रेंड्स, आप सब देख सकते हैं जैसे कि ये लोअर आर्म है, इसको क्या कहते हैं लोग, कैंची बोलते हैं। और ये आप देख सकते हैं मैंने इंडिकेट किया इसका से, तो ये भी कट गया है। तो इसको क्या करना है, लोअर आर्म को रिप्लेस ही करना पड़ेगा। और ऐसे ही लेफ़्ट साइड में भी देखेंगे, आप सब देख सकते हैं इधर का भी लोअर आर्म कट गया है। ये सब छोटे छोटे प्रॉब्लम्स हैं, ये आप देख सकते हैं। इंडिकेट मैं कर रहा हूँ, ये आर्म है। ये आर्म क्या होता है, यहाँ से यहाँ तक होता है, पूरा आर्म चेंज किया जाएगा। ये बॉल जॉइंट है, इधर भी बूट कटा है थोड़ा सा, देख लें, इसको भी चेंज करना है। और अभी हम चेक करते हैं इसके लिंक रॉड को। लिंक रॉड प्रॉपर सही है। और इधर का देखते हैं, इधर के लिंक रॉड में थोड़ा प्रॉब्लम है और इसमें भी आ रही है। तो जैसे कि इसको भी चेंज करते हैं। बाकी बुश वगैरह सही हैं, अभी नए पड़े थे ऐसा लग रहा है। तो फ्रेंड्स, आप सब वीडियो को पूरा देखिए। ये इंजन कवर है, पहले हम इंजन कवर को रिमूव करेंगे और इसके बाद दिखाएंगे आप सबको कि लोअर आर्म कैसे हम चेंज करते हैं। जैसा कि फ्रेंड्स आप सब देख सकते हैं, हमने एक न्यू लोअर आर्म ले आया है और इस लोअर आर्म को मैं दोबारा इसमें इंस्टॉल करूँगा। और ये सब आप सब देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये जॉइंट होते हैं, ये बॉल जॉइंट होता है। तो ये पूरा का पूरा लोअर आर्म न्यू चेंज करना ही पड़ता है। और ये है सपोर्ट लिंक। सपोर्ट लिंक आप देख सकते हैं 505 रुपये का है, मारुति का जेन्युइन पार्ट है। और ये आपको मिल जाएगा 2360 रुपये का। तो दोनों लोअर आर्म चेंज करते हैं। आप सब लास्ट तक बने रहिए। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम जैसे WD-40 यूज़ करते हैं, उसकी जगह पे हमारे पास ये लुब्रिकेंट है, सुपर लुब्रिकेंट। एक ग्रीसिंग ऑयल का लिक्विड होता है। और सबसे पहले हम इस पर इसके नट पे मारेंगे और जहाँ जहाँ जॉइंट है वहाँ मारेंगे, जिससे क्या होगा, हमारा बोल्ट और नट दोनों जो है आसानी से खुलेंगे। ये सुपर लुब्रिकेंट बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट है। जैसा कि फ्रेंड्स आप सब देख सकते हैं, ये कंडीशन है लोअर आर्म का। तो ये जो बुश होता है कट जाता है, तो फाइनली हमें क्या करना पड़ता है, इसे एक्सचेंज ही करना पड़ता है। तो हमारा लोअर आर्म नया वाला है और इसको हम नया लोअर आर्म को इंस्टॉल करते हैं। भाई
तो फ्रेंड्स राइट साइड का हमने लोअर आर्म में फाइनली लगा दिया है, और अब ऐसे ही सेम प्रोसेस हम लेफ्ट साइड की तरफ करेंगे। और पहले इंजन कवर को निकालेंगे, इंजन कवर निकालने के बाद फिर लोअर आर्म से निकालेंगे। तो फ्रेंड्स ये सब आप सब देख सकते हैं, ये दूसरा वाला है लोअर आर्म, ये भी कंडीशन में ख़राबी हो चुका है दोनों तरफ से, आप सब देख सकते हैं। तो इसे हम दूसरा रिप्लेस करते हैं, लेफ्ट साइड का वाला। तो फ्रेंड्स फाइनली हमने दोनों लोअर आर्म इंस्टॉल कर दिया है। ये राइट साइड का है, ये लेफ्ट साइड का है, दोनों लोअर आर्म लगा दिया है। और आप सबको दिखाता हूँ कि लोअर आर्म में जो बॉल जॉइंट से नॉइज़ आता है ये इससे आता है। आप पीजीएफ बनाने की कोशिश कर रहा हूँ, सुन सकते हैं यही आवाज़ आता है। और ये इसमें जब कट जाता है तो यहाँ से भी आता है। तो फाइनली हमने कंप्लीट लोअर आर्म लगा दिया है। अब सपोर्ट लिंक को लगाते हैं, उसके बाद गाड़ी को टेस्ट ड्राइव करते हैं, फिर आपको दिखाते हैं प्रॉपर नॉइज़ है कि नहीं है। वीडियो में आप सब लास्ट तक बने रहिए, रिक्वेस्ट है आप सबसे। तो फ्रेंड्स जैसा कि कस्टमर का कंसर्न था, ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई आवाज़ नहीं है, कोई नॉइज़ नहीं है, गाड़ी तो बढ़िया स्मूथ चल रही है अपनी। और आप सब आवाज़ सुन भी सकते हैं, और कोई भी नॉइज़ नहीं है। तो वीडियो को ज़्यादा लंबा ना करते हुए यहीं पे वीडियो को समाप्त करते हैं। तो दोस्तों जैसे कस्टमर का कंसर्न था कि गाड़ी को चलाने में गड्ढे में खुद की नॉइज़ आती थी, और जो भी प्रॉब्लम कंसर्न था कस्टमर का वो सॉल्व हो गया है। मैंने प्रॉपर गाड़ी को टेस्ट ड्राइव किया है, अभी कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, सब प्रॉब्लम सॉल्व है। तो वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए और बने रहने के लिए बहुत बहुत दिल से धन्यवाद आप सभी का। तो आप सबको ये वीडियो देखने में और कोई वीडियो इंफॉर्मेटिव लगी होगी तो ज़रूर मेरे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।